दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ज़्यादातर हवाई जहाज़ का रंग सफ़ेद ही क्यों होता है? प्लेन को सफ़ेद रखने की सबसे बड़ी वजह गर्मी से बचाना है। प्लेन रनवे से लेकर आसमान तक धूप में ही रहते हैं। उन पर सीधे सूरज की किरणें पड़ती हैं। किरणों में इंफ्रारेड रेंज होती है, जिससे जिससे भयंकर गर्मी पैदा होती है। ऐसे में सफ़ेद रंग प्लेन को गर्म होने से बचाता है और ये सूर्य की किरणों को 99% तक रिफ्लेक्ट कर लेती है, जिससे प्लेन गर्म नहीं होते हैं। सफ़ेद रंग पर डेंट या क्रैक होने से आसानी से देखा जा सकता है। और दोस्तों, दूसरे कलरों की तुलना में सफ़ेद रंग दूर से आसानी से देखा जा सकता है। थैंक यू।